अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेरा एक पट्ठा था, ये जो निकला था कुछ दिन पहले। ये यानी कि बहुत ही अच्छा था, इसको किसी की नज़र लग गई है। बहुत ही यानी कि बेहतरीन पट्ठा ही निकला था और मैंने भी सोचा था यार ये काफ़ी अच्छा पट्ठा निकल गया है। और ये उन चार पट्ठे टोटल निकले थे, चार में से एक ये बड़ा मेरे को बेहतरीन लगा था और बेचारा ये मर गया है। और मकसद कहने का ये है कि अगर छोटे पट्टे आपके हों जो उड़ कर डंडी में बैठ ना पाएँ, तो उनको आप कभी भी अलग ना करें उनके माँ बाप से। मकसद कहने का है वो खाना नहीं खा पाते, कुछ नहीं। ये मेरे को भी लग रहा है कि मैंने इसको जल्दी अलग कर दिया था, जिस वजह से स्कीम यानी कि मर गया है। आप लोगों से ये दरख्वास्त है और ये आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देंगे कि जब पट्टे इस काबिल हो जाएं कि वो उड़ के डंडी पे बैठ जाएं, यानी कि उड़ के डंडी पे बैठ जाएं, पिंजरे पर चिपकने लगें, हांडी के ऊपर बैठने लगें, तो आप उनको यानी कि जहाँ भी आप रखते हैं अपने पट्टों को, फिर आप उनको वहाँ कन्वर्ट कर दें। और इससे पहले आप नहीं करें, वरना आपके साथ भी खुदा ना खास्ता ऐसा कोई हादसा पेश आए। उम्मीद है आप लोगों को आज की वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर मिली है तो गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम।